हेलो गाइस, 21 फरवरी 2021 का ये आप रिसेंटली स्नो ट्रैक का वीडियो देख सकते हो। हेलो सर, कैसा फील हो रहा है? वेरी नाइस। बढ़िया लग रहा है ना? यस। ये अपना महाराष्ट्र के गेस्ट आए हुए हैं और डलहौजी घूम रहे हैं स्नो के बीच में। आप देख सकते हो किस तरह से वो स्नो के बीच में आया है, पूरा स्नो शूज पहने। माय नेम इज़ मिस्टर विवेक कुमार, डलहौजी हिल स्टेशन। प्लीज़ वीडियो अच्छा लगे सर तो लाइक शेयर कीजिए। सो ब्यूटीफुल।